फ्रेंड्स, आजकल मौसम हो रहा है बहुत ख़राब। इसके लिए मैं आज आप लोगों के लिए लाई हूँ एक रेमेडी। इसके लिए मैंने लिया है 2 कप पानी एक भगोने में और इसको रख दिया गैस पे। थोड़ा सा लिया अदरक और 3 थोड़ा सा दालचीनी टुकड़ा, 3 लौंग और 4-5 काली मिर्ची। पानी को रख दिया था गैस पे, पानी होने लगा बॉयल। इसमें डाल देंगे थोड़ी सी चाय पत्ती, बिल्कुल ज़रा सी, और अदरक को कूट लिया था, और काली मिर्ची, लौंग और दालचीनी लकड़ी डाल देंगे। और इसमें डालेंगे 10 से 12 पत्ती तुलसी की, और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। और इसको अच्छे से उबालेंगे। जब पानी उबल कर आधा रह जाए, 2 कप से 1 कप रह जाए, तब आप इसका यूज कर सकते हैं। लेकिन जब आप ये रेमेडी लें तो आपको चीनी वाली चाय, दूध वाली चाय और दूध, इन सबको अवॉइड करना पड़ेगा। तो ये आपको बहुत फ़ायदा करेगी। जब ये पक जाए तो इसको आप छान लें। और फ्रेंड्स, आप यकीन मानिए, ये रेमेडी इतनी असरकारक है कि अगर आप एक दिन में इसको 2 टाइम भी पी लें तो आपको 100 में 90%